Hello and a very good morning to all my dear students and a warm welcome in the class of accounts standard 11th. Today we will start with chapter number 5 and the name of the chapter is accounting equation. The main purpose of financial accounts is to prepare final accounts. For preparing final accounts, trading account, profit and loss account and balance sheet are to be prepared. The two main and most important components of balance sheet are, first is capital and liabilities and the another one is assets. As per the norms of double entry system, the total of both these components, which are the two components I told to you, capital liability and assets, the total of both these should be identical, means should remain same, should be equal. How are these represented? Assets is equals to capital plus liability. Now assets is on the left hand side is equals to capital plus liability. In another way also we can say A is equals to C plus L. There can be following effect on A is equals to C plus L, which are mentioned below. The number one is, if asset increases, the arrow going upwards I have shown you as increase. Increase in asset is going to have increase in capital or liability. This is the first condition. The second one is, if asset decreases, capital or liability will also reduce, will also decrease. The third one is, on the same side. On the same side means only on the asset side, only on the left hand side. There is increase in asset, there is decrease in asset, means दोनों effects as per dual aspects, दो effects आने चाहिए. ऐसा हो रहा है कि asset में ही increment हो रहा है और asset में ही decrease हो रहा है. So increase in asset, decrease in asset, these are the two effects on the same side. Likewise increase and decrease in C or L or सॉरी ऑन दी सेम साइड. जिस तरह से अपन ने लेफ्ट हैंड साइड असेट्स की बात की, उसी तरह से राइट हैंड साइड में भी ऐसा कंडीशन हो सकता है कि कैपिटल एंड लाइबिलिटीज में ही इंक्रीज आए और कैपिटल एंड लाइबिलिटीज में ही डिक्रीज आए. मोर प्रैक्टिकली व्हेन वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चन यू विल बी वेरी फ्लुएंट टू दिस. दिस वॉज द पार्ट फॉर थ्योरी ऑफ अकाउंटिंग इक्वेशन. प्लीज रिमेंबर द इक्वेशन ए इज इक्वल्स टू सी प्लस L, and these are the following points: asset increase, capital liability increase, asset decrease, vice versa is of first, capital liability decrease, or on the same side kaise hota hai, asset mein hi increase decrease or capital liability mein hi increase decrease. Okay students, I hope you have got it. Now coming on to the practical question, that is on your page number 125 as per new textbook. We will start with question number 2. Write journal entries for the following transactions and explain accounting treatments based on equations. Now, I will read the first transaction. It is commenced business with capital of 80,000. Now, in the serial number, we will write number 1. Journal entry chapter you have already covered. Now business has started, we have commenced, we have introduced our business, so into business cash comes in. So entry will be cash account debit to capital account. Now cash is of rupees 80,000, so in the column of 80,000, in the column of debit you will write 80,000 and against capital you will write 80,000. Now effect, effect में आपको ये देखना है
कि कैश बढ़ रहा है कि घट रहा है. बट ऑब्वियसली वी हैव इंट्रोड्यूस्ड कैश, सो कैश बैलेंस इंक्रीजेस. एंड इवन कैपिटल इंक्रीजेस. कैश इज अवर असेट, सो इन द कॉलम ऑफ कैश यहां पे अपन दिखाएंगे 80,000, विच इज इक्वल्स टू कैपिटल. कैपिटल भी हम कितना लाए हैं 80,000 प्लस लायबिलिटीज. हमारी अभी तक कुछ भी है नहीं. नाउ एट द एंड व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी विल टोटल अप. 80,000 का कितना होगा टोटल 80,000, यहां पे कैपिटल 80,000 विच इज इक्वल्स टू प्लस लायबिलिटीज आपकी कुछ भी नहीं है तो निल. सो लाइक दिस वे योर इक्वेशन इज बैलेंस्ड. कैसे बैलेंस हुआ? असेट, कितने असेट्स हैं आपके 80,000 के. अब कैपिटल और लायबिलिटी मिलाकर कितना होना चाहिए था 80,000. सो 80,000 इज इक्वल्स टू कैपिटल प्लस लायबिलिटी. लायबिलिटी है नहीं, फुल कैपिटल इज ऑफ 80,000. सो लाइक दिस वे वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ईच एंड एवरी ट्रांजेक्शन हमें क्या करना होगा, एक कंक्लूजन या कंप्लीटिंग लाइन ड्रॉ करनी होगी लाइक दिस वे. ओके, नाउ आफ्टर कंप्लीशन ऑफ फर्स्ट we will move on to second. What it says, deposited 20,000 with bank and opened account. Bank में हमने क्या किया है, deposit कर दिया है. It is very simple. हम यहां पर क्या दिखाएंगे, entry में bank हमारी क्या हो रही है, receiver हो रही है. So bank account debit टू कैश अकाउंट. कितना हमने डिपॉजिट किया है, वी हैव डिपॉजिटेड 20,000. बैंक में पैसा गया तो बैंक का बैलेंस क्या हो जाएगा, इंक्रीज. सो व्हाट यू विल राइट, बैंक बैलेंस इंक्रीजेस. बैंक बैलेंस इंक्रीज हुआ, गया क्या हमारे से, कैश गया. सो कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, रिड्यूस. कैश बैलेंस डिक्रीजेस. नाउ प्लीज पे अटेंशन, हमारे पास बिजनेस में कैश कितना अवेलेबल था 80,000. सेम हम कैरी फॉरवर्ड यहां पे करेंगे, कैश 80,000. जब कैश में कोई आपको चेंजेस करने होंगे तो इसको हम आउटर कॉलम ट्रीट करेंगे, और जब चेंजेस होंगे तो इसके भी अंदर लिखा जाएगा. ये कैश मैंने कितना लिखाया 80,000, जो मेरा लास्ट टाइम का बैलेंस था. माइनस, वाई माइनस, बिकॉज मैंने कैश डिपॉजिट किया है, मेरे बिजनेस में से कैश जा रहा है. माइनस रीजन लिखना है, डिपॉजिटेड इन बैंक. कितना डिपॉजिट किया मैंने 20,000. सो नाउ कैश बैलेंस अवेलेबल विथ मी इज ऑफ 60,000. ओके, प्लस बैंक बैलेंस मेरा क्या हो गया, इंक्रीज हो गया. सो बैंक में कितना आया 20,000. ये भी मैंने असेट्स में लिखा है, क्यों, बिकॉज बैंक बैलेंस इज ऑल्सो माई असेट. यहां पर आप क्या करेंगे, वापस से टोटलिंग, 60 प्लस 20 मेक्स 80 इक्वल्स टू, यहां पे इसको बंद किया, इक्वल्स टू कैपिटल कितना है आपका. कैपिटल में कोई ये ट्रांजेक्शन से चेंजेस नहीं आए थे, इसके लिए फुल एज इट इज, जो लास्ट टाइम बैलेंस था. नाउ प्लीज पे अटेंशन, आप जब टोटलिंग करेंगे तो ये टोटलिंग आपका पैरेलली सामने होना चाहिए,
80,000 प्लस आपकी लायबिलिटीज कोई है, अभी तक कोई लायबिलिटी क्रिएट नहीं हुई है, सो अगेन नाउ योर बैलेंस इक्वेशन रेडी है। कैसे हुआ? कैश आपने 80,000 लिखाया, उसमें से 20,000 आपने बैंक में डिपॉजिट कर दिया, कैश बैलेंस आपका रिड्यूस हो गया। कैश बैलेंस जैसे ही आपका रिड्यूस हो गया, बैंक बैलेंस आपका इंक्रीज हो गया। बैंक अगेन इज योर असेट, हम असेट के कॉलम में लिखेंगे 60 प्लस 20 मेक्स 80। ये ट्रांजेक्शन की वजह से कैपिटल एंड लायबिलिटी में कोई चेंजेस आते नहीं है। एज आई टोल्ड यू अगेन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ ट्रांजेक्शन हम क्या करेंगे, एक कंक्लूडिंग लाइन ड्रॉ कर देंगे। ओके स्टूडेंट्स, मूविंग फर्दर ऑन ट्रांजेक्शन नंबर 3, व्हाट इज गुड्स ऑफ 40,000 परचेज फ्रॉम हिमानी ऑन क्रेडिट। 40,000 के गुड्स आपने क्या किए हैं, हिमानी से परचेज किए हैं। नाउ दिस इज प्योरली योर क्रेडिट ट्रांजेक्शन, एंट्री हमें पता ही है, हमने गुड्स परचेज किए हैं, सो परचेज अकाउंट डेबिट टू हिमानीज अकाउंट। कितना हमने परचेज किया है, वी हैव परचेज ऑफ 40,000 परचेज किया। गुड्स हमारे बिजनेस में आ रहे हैं, गुड्स आर कमिंग इनटू द बिजनेस। यहां पे हम कम्स इन गोज आउट की लैंग्वेज यूज नहीं करेंगे, इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। सो हमारा एसओजी यानी एसओजी दैट इज स्टॉक ऑफ गुड्स क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, एंड साथ ही साथ हमारी लायबिलिटी भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। सो लायबिलिटी इंक्रीजेस। नाउ व्हाई लायबिलिटी इंक्रीजेस, बिकॉज आपने जो परचेसिंग किया है दैट इज बेस्ड ऑन क्रेडिट, उधार पे आपने परचेस किया है, आपका कर्जा क्या हो गया, बढ़ गया। नाउ स्टूडेंट्स पे अटेंशन ओवर हियर इन असेट्स, हमें आगे के ट्रांजेक्शन के बैलेंसेस को भी कैरी फॉरवर्ड करना होगा। डायरेक्टली हम यहां का बैलेंस असेट्स में शो करेंगे नहीं। एज पर योर सेकेंड ट्रांजेक्शन कैश आपका कितना था, जो फाइनल आउट कॉलम में था दैट वॉज ऑफ 60,000। ओके, बैंक बैलेंस कितना था आपका, दैट वॉज ऑफ 20,000। नाउ वन मोर एज पर थर्ड ट्रांजेक्शन, वन मोर असेट इज इंक्लूडेड ओवर हियर, विच इज दैट इज स्टॉक ऑफ गुड्स। सो हमारा स्टॉक ऑफ गुड्स कितने का आया है, 40,000 रुपीज। ओके, नाउ हम क्या करेंगे, यहां पे टोटलिंग 60 प्लस 20 80, 80 प्लस 40 मेक्स 1,20,000। नाउ विच इज इक्वल्स टू हमारा कैपिटल, दो ये सम में हम कैपिटल नहीं ला रहे हैं, बट एज आई टॉट यू हमें आगे के बैलेंसेस को भी कंटिन्यूअसली कैरी फॉरवर्ड करता जाना होगा। सो कैपिटल कितना हुआ आपका, 80,000 जो आपका फर्स्ट ट्रांजेक्शन में आया था, यहां पे 80,000 प्लस लायबिलिटी, आपकी लायबिलिटी इस बार क्रिएट हुई है, सो लायबिलिटी किसकी है, हिमानी ऑफ 40,000। इसको भी हम नीचे लेकर आएंगे बैलेंस करने के लिए, 40,000। नाउ ऑन योर राइट हैंड साइड असेट्स में आप लेफ्ट हैंड साइड चेक करेंगे तो कितना है, 1,20,000। राइट हैंड साइड जब आप चेक करेंगे दो आइटम्स को इंक्लूड करना है, बिकॉज इट इज प्लस कैपिटल प्लस लायबिलिटी, 80,000 प्लस 40,000 मेक्स 1,20,000। Like this way, again after the completion of transaction, हमें एक confusing line draw कर देती है। Coming on to fourth transaction, goods of 30,000 purchased for cash. 30,000 का आपने purchasing किया है, cash payment आपने किया है। Now this is your cash transaction.
purchase account debit to cash account. कितने के गुड्स आपने परचेज किए हैं? ऑफ 30,000. परचेज किया है. गुड्स कम्स इन टू द बिजनेस, गुड्स जैसी आएंगे तो हमारा स्टॉक क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा. सो अगेन स्टॉक ऑफ गुड्स इंक्रीजेस. जब हमने गुड्स लिए, क्या पेमेंट किया हमने? कैश लिया, तो कैश बैलेंस क्या हो जाएगा? रिड्यूसेस. कैश डिक्रीजेस. इंक्रीज एंड डिक्रीज की लैंग्वेज नहीं यहां पे यूज करेंगे, कम्स एंड गोज आउट नहीं. नाउ कैश ट्रांजेक्शन में अफेक्ट है, इसलिए हम 60,000 को यहां आउटर कॉलम में नहीं लिखे, पहले कहां लिखेंगे? इनर कॉलम में 60,000. कैश इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है? कैश इज डिक्रीजिंग बिकॉज हमने परचेज किया है. रीजन क्या है डिक्रीज होने का? परचेज. कितने के परचेजिंग किए हैं आपने? 30,000. सो कैश कितना रिड्यूस हो गया? 30. अब 60 माइनस 30 जो फाइनल अमाउंट है, दैट विल कम इन द आउटर कॉलम. ओके, कैश का टर्म हो गया. उसके बाद बैंक, तो बैंक को हम एज इट इज लिखेंगे. बैंक 20,000, नो चेंजेस इन बैंक. नाउ द थर्ड वन इज योर एसओजी. एसओजी के अंदर चेंजेस हैं, इसके लिए ये 40,000 को बाहर में लिख के हम लिखेंगे इनर कॉलम में 40,000. स्टॉक ऑफ गुड्स क्या हो रहा है? इंक्रीज बिकॉज और परचेसिंग हमने किया है, प्लस परचेस. कितना परचेस किया हमने? 30,000 का 40,000 प्लस 30 मेक्स 70,000. लास्ट में अब हम क्या करेंगे? टोटलिंग करेंगे. 30 प्लस 20 50, 50 प्लस 70 120,000 इज इक्वल्स टू. ये ट्रांजेक्शन की वजह से, ट्रांजेक्शन नंबर 4 की वजह से क्या कैपिटल और लाइबिलिटीज में चेंजेस आए हैं? नहीं. तो एज इट इज कैपिटल, कैपिटल कितना है? 80,000. अगेन हम इसके पैरेलल में इसका टोटलिंग करेंगे. 80,000 प्लस हमारी जो लायबिलिटी है, लायबिलिटी किसकी है? हिमानी की. कितना? 40,000. हम वापस से इसका टोटलिंग 40,000. नाउ इफ यू विल चेक, आपके असेट्स का टोटल इज ऑफ 1,20,000. साथ ही साथ जब इक्वेशन के राइट हैंड साइड को चेक करेंगे तो दो बैलेंसेस हैं, कैपिटल प्लस लायबिलिटी. 80,000 प्लस 40,000 अगेन मेक्स 120. सो दिस इज योर बैलेंस्ड इक्वेशन. अकाउंटिंग इक्वेशन आपका कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे एज पर फोर्थ ट्रांजेक्शन. अगेन अ कंक्लूडिंग लाइन यू विल ड्रॉ लाइक दिस. सो फोर्थ ट्रांजेक्शन इज over. Now coming on to transaction date 5. Goods of 35,000 sold for 55,000 to Jaslin on credit. हमने 35,000 के goods Jaslin को 55,000 में sold out किए हैं. Now this transaction 5 is very important to understand. So please pay concentration over here on board. Goods of 35,000 you have sold. 35,000 के goods आप बेच रहे हैं 55,000 के अंदर. इसके लिए सबसे पहले आपका एंट्री क्या होगा? एंट्री विल बी एज सिंपल, जसलिन अकाउंट डेबिट टू गुड्स गोज आउट, इसके लिए सेल्स अकाउंट. Now, आप यहां पर ध्यान देंगे गुड्स आपके कितने के हैं? 35,000 के. आप बेच कितने में रहे हैं? 55,000 के. गुड्स यहां पे आप अमाउंट लिखेंगे 55,000. एफएक्स में
हमने सेल्स किया है, क्रेडिट की बेस पे हमने सेल्स किया है, फ्यूचर में जाके हमें जस्टिन से पैसा मिलने वाला है, इसके लिए हम यहां पर क्या दिखाएंगे, हमारे जो डेटर्स हैं, डेटर्स क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, जस्ट बिकॉज जस्टिन को हमने गुड्स बेचे हैं, फ्यूचर में जाके जस्टिन हमें पेमेंट करेगी, इसके लिए डेटर है वो हमारे, और डेटर्स क्या हो गए, इंक्रीज। स्टॉक ऑफ गुड्स क्या हो गया, स्टॉक ऑफ गुड्स हमारा डिक्रीज, क्यों, क्योंकि गुड्स यहां से जा रहे हैं। नाउ इज देयर एनी इफेक्ट ऑन कैश, नो, सो एज पर योर फोर्थ ट्रांजेक्शन आपको बैलेंसेस लिखने हैं, कैश का बैलेंस आपका कितना है, इज ऑफ 30,000, ये कहां से आया 30,000, आप चेक करेंगे फोर ट्रांजेक्शन जो था वहां से हमने ये लिया है, बैंक में भी कोई भी चेंजेस नहीं है, इसके लिए बैंक में भी कितना 20,000 एज इट इज, जैसा आपका फोर्थ में था। नेक्स्ट आपका एसओजी, एसओजी में चेंजेस है, स्टॉक ऑफ गुड्स आपका कितना था लास्ट 70,000 का। नाउ स्टूडेंट्स पे अटेंशन ओवर हियर, स्टॉक ऑफ गुड्स आप ट्रांजेक्शन रीड करेंगे तो उसमें क्लियरली लिखा हुआ है स्टॉक कितने का है, स्टॉक इज ऑफ 35,000। एज अ बिजनेसमैन हम जब बेचेंगे तो उसके अंदर हमें प्रॉफिट कमाना होगा, 35,000 के गुड्स हम बेच रहे हैं 55,000 में, पर स्टॉक कितने का गया, स्टॉक अपना रिड्यूस हुआ है ओनली ऑफ 35,000, 70 में से 35 गया तो आउटर कॉलम में 35,000। साथ ही साथ आपके डेटर्स इंक्रीज हुए थे, यहां पे आप लिखेंगे डेटर्स, डेटर्स में भी आपने किसको बेचा था, जस्टिन को, इफ यू वांट यू कैन राइट द नेम जस्टिन और सिर्फ डेटर्स लिखेंगे फिर भी ठीक है। नाउ डेटर्स में कितना आएगा, डेटर्स आपको 35,000 देंगे या 55,000, बट ऑब्वियस है जस्टिन को आपने डेबिट किया है 55 से, वो हमें जब भी पैसा देगी तब हमें कितना रिटर्न करेगी, वो 55,000। एट द एंड ऑफ द ट्रांजेक्शन हमें क्या करना होगा, टोटलिंग, टोटलिंग जब आप करेंगे तब आपका टोटल 30 + 20 = 50 + 35 + 55 जब आप कंप्लीट करेंगे इट विल कम टू 1,40,000, 1,40,000। नाउ यू विल चेक आउट योर कैपिटल, कैपिटल कौन सा वाला कैपिटल आप चेक करेंगे, जो आपका फोर्थ डेट का ट्रांजेक्शन था वहां पे, जब आपने कैपिटल को चेक किया योर कैपिटल वॉज ऑफ 80,000। नाउ स्टूडेंट्स हमें 35,000 के जो गुड्स हैं वो 55 में बेचे हैं, दैट मींस 20,000 रुपीज का हमने हमारा मार्जिन रखा था, हमारा प्रॉफिट था, वो प्रॉफिट्स आर एडेड टू योर कैपिटल, कैपिटल में हमें क्या करना है, प्रॉफिट को ऐड करना है, प्रॉफिट अगर आपको शो करना है तो क्या करेंगे, 55,000 - 35,000 comes to 20,000। इसके पैरेलल में अगर आप टोटलिंग करेंगे तो 80 + 20 विल मेक 1,00,000 रुपीज, प्लस आपकी जो लायबिलिटी है हिमानी वाली वो अभी भी ऐसे ही है, इसके लिए हिमानी का टोटल इज ऑफ 40,000। जब आप इसके पैरेलल में यहां पे टोटलिंग करेंगे देन इट विल कम टू 40,000, 1,00,000 + 40,000 विल मेक 1,40,000। लाइक दिस वे अगेन 1,40,000 इज योर असेट, असेट इसके बराबर है कैपिटल और लायबिलिटी के, 1,00,000 का कैपिटल प्लस 40,000 का आपका लायबिलिटी क्रिएट हुआ है, सो दिस ट्रांजेक्शन इज ओवर ओवर हियर
after this we will put a completion line. Now moving further on to 6th transaction, goods of 10,000 sold for 18,000 in cash. Goods आपने 10,000 के बेचे हैं 18,000 में. हमारी general entry normal cash account debit to sales account. Cash इसके लिए because हमने cash receive किया है. कितना कैश रिसीव किया है? That is of 18,000. Okay, so cash क्या हो गया effect में? Cash balance increases. साथ में आपका stock of goods क्या हो जाएगा? Decrease. So stock of goods decreases. Cash balance आपका last के हिसाब से कितना है? 30,000. इसके में इफेक्ट आएगा, इसके लिए हम यहाँ पे इनर कॉलम में 30,000 कैश क्या हो रहा है? इंक्रीज. क्यों इंक्रीज हो रहा है? बिकॉज हमने क्या किया है? सेल्स किया है. सेल्स इज ऑफ 18,000. सो इन आउटर कॉलम 48,000. ओके, बैंक बैलेंस में नो चेंजेस. सो बैंक 20,000. Stock of goods, main changes हैं. Stock of goods. Now, stock of goods हम कितना लेंगे? Final वाला जो outer column में है 35,000. इसको हमने inner column में लिखा just because इसके अंदर effect था. 35,000 में से goods कितने के बाहर जा रहे हैं? Goods are going out of only 10,000. 10,000 की गुड्स हम 18,000 में बेच रहे हैं. ओके, सो कितना हुआ? 35 माइनस 10 मेक्स 25,000. नाउ देयर इज नो चेंज इन डेटर्स. डेटर्स हमारे कितने हैं? सेम एज इट इज 55,000 के डेटर्स. Jaslyn of 55,000. Okay. Now, हमारा यहाँ पे capital. Capital कितना है हमारा? Capital is of 80,000. Capital हमें आफ्टर प्रॉफिट वाला लेना है. 80,000 लास्ट था, प्लस उसमें प्रॉफिट ऐड हुआ, इट कम्स टू 1 lakh एज पर 5th ट्रांजेक्शन. 6th ट्रांजेक्शन में हम वही वाला कैरी फॉरवर्ड करेंगे, इट इज 1 lakh. प्लस यहाँ पे अपन क्या दिखाएंगे? प्रॉफिट. प्रॉफिट वापस से हुआ है कितना? 18,000 में हमने बेचे हैं, जो कितने के गुड्स थे? 10,000 के. सो कितना आया? 8,000. इसके पैरेलल में जब आप टोटलिंग करेंगे, then it will come to 1,08,000. ओके, लायबिलिटीज हमारी एज इट इज है हिमानी ऑफ 40,000. इसके पैरेलल में आप टोटलिंग कर दो, इट विल कम टू 40,000. ओके स्टूडेंट्स, नाउ 1,08,000 प्लस 40,000 मेक्स 1,48,000. हमें इन सब का टोटल करना है. इन ऑल इट विल कम टू 1,48,000. ओके, सो अगेन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ 6th ट्रांजेक्शन विल पुट अ कंक्लूडिंग लाइन लाइक दिस वे. ओके, that's all for today's session. We will continue with our sum in the next session. Study well, students. All the very best. Thank you.